दादा इब जाडो आ गयो है, खांसी जुकाम बहुत मैसेज कमेंट आओ है हो रहे है, कोई बताओ ना घरेलू नुस्खा आसान सो। तो आपको बताऊं मैं। बताओ दा। एक हांडी में थोड़ा चना ले लो। अच्छा। कितना ही ले चाहे हांडी में। हाँ। उन्हें इस आग में भे दो, तर कर दो। अच्छा, इसमें जो दूधा निकला हाँ, उससे उससे दूध को तर कर दो। अच्छा। और फिर उसके ऊपर लगा के ढकना। हाँ। लगा कर मिट्टी और गोश्त फूक लो। अच्छा। उपलान। हाँ हाँ। तो वह राख बन जाएगी उसकी। हाँ। और राख काट के रगड़ के चढ़ा ने राख बनाएगी ना। हाँ। और शायद शायद सुबह शाम ले लो, किसा एक कप हो वो सारा निकल गया। अच्छा, मात्रा कितनी दादा? वो 2 ग्राम या 3 ग्राम बस। 2-3 ग्राम वो फिर हाँ। रख लेनी है। शहद के साथ। ठीक दादा।